आ जाओ बच्चों। पापा, मेरा रुमाल खो गया है। मुझे लगता है वो उस कार के पास होगा। कोई ले आओ। अच्छा, तुम लोग चलो, मैं जाकर ले आता हूँ। जल्दी पापा, जल्दी। पापा है। देखो बच्चों, ये हमारा स्लीपिंग कंपार्टमेंट है। बिल्कुल हमारे घर जैसा ही है। यहाँ हम चारों सो सकते हैं। अरे वाह, हम सब ट्रेन में एक साथ सोएंगे। अरे इतनी जल्दी रात हो गई। अच्छा मजाक था। ये साइमन कहाँ गया? साइमन गायब हो गया। मैं हूँ इस ट्रेन का भूत। मम्मी। तो तुम क्या खाना चाहोगे? मुझे तो सैंडविच चाहिए। अरे हाँ, मैं भी सैंडविच खाना चाहूँगा क्योंकि मुझे वो पसंद है। मुझे ये बोतल भी चलेगी। उड़ गई बोतल। इस बार की छुट्टियां मजेदार होने वाली हैं। ओह, मेरा सैंडविच कहाँ गया? अरे नहीं, ये क्या? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। पहले गायब हुआ और फिर एक्सक्यूज मी, मैं अपनी बोतल वापस ले लूं प्लीज? हाँ हाँ, क्यों नहीं। ये लो प्यारे बच्चे। ओह थैंक यू सर। तुमने वो देखा कैस्पर? उन्हें पता ही नहीं। मुझे तो लगता है हमारी पिकनिक ट्रेन नहीं हो रही है। हाँ, हमारी छुट्टी शुरू हो चुकी है और अब रात हो चुकी है, तो हमें सोना चाहिए। चलो बच्चों, अपने कपड़े बदल लो। ये देखो, ब्रश करो और हमारे सो जाओ। बेड्स ये रहे। वाह, ट्रेन में ऐसे बेड्स होते हैं। क्या हुआ बच्चों? टॉयलेट में एक मॉन्स्टर है जो ऐसी आवाज निकाल रहा है। ये टॉयलेट फ्लश की आवाज है। मुझे पता था यहाँ कोई मॉन्स्टर नहीं है। गुड नाइट बच्चों। गुड नाइट पापा। गुड नाइट मम्मी। क्या नजारा है। हम पहुँच गए क्या? ट्रेन रुक रही है। हम क्लियर वाटर माउंटेन पहुंचे हैं। ट्रेन सिर्फ 5 मिनट रुकेगी। अरे, हमें यहीं उतरना है। चलो जल्दी जल्दी, ट्रेन निकल